Wisely said, when life hurts, nature heals. So here I am exploring the Deer Park and Cyber City in Delhi, Gurgaon. Things aren't going as planned, but at the end, it will be alright. Cause I believe that's the part of life, I guess. Am I not right? I am, maybe. In the process of healing, I have learned and seen lot of things, and I have seen people who actually care about me and who are actually there behind me, always encouraging me and supporting me throughout every difficult times of my life. I may not be perfect, I may not be the most intelligent person in the world, but I am me and I like that thing in myself. भूलने के लिए तो बहुत कुछ है, पर जब समय आता है करने के लिए तब लोग कर नहीं पाते हैं, और जो लोग करके दिखा देते हैं उनके लिए लाइफ हमेशा सही तरीके से नहीं चलती है। मेरे लिए भी कुछ वैसा ही चल रहा है लाइफ, तो सोचा बाहर निकलते हैं, देखते हैं माहौल कैसा है, कुदरत कैसा है। तो यहीं हम आए थे नेचर को देखने। वैसे प्लान तो नहीं था, पर प्लान बन गया बीच में। लास्ट में ज़रूर दिखाऊंगी कि साइबर सिटी भी घूमे थे, पर ज़्यादा नहीं घूम पाए क्योंकि जल्दी लौटना था। बहुत दिनों के बाद अच्छे से हंस पाई हूँ यहाँ पे, और अच्छा भी लगा था घूमने के बाद। लगता है मम्मी का आइडिया काम आ गया। और यहाँ मैं अपना कुर्ती फ्लेक्स कर रही हूँ और साथ में अपना बैग जो मम्मी फर्स्ट एड किट बोलती है। हाँ पता है हमेशा आप सबको मोटिवेशन देती हूँ, पर आज अचानक से ये वीडियो देखोगे तो सोचोगे कि क्या हुआ होगा। पर हमेशा लाइफ थोड़ी अच्छी चल सकती है, पर ये याद रखना कि कभी खुद को कम नहीं समझना है और हमेशा आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि मैंने तो अब यही सीखा है। दैट्स ऑल, टेक केयर एंड बाय बाय।